बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज बुध 19 फरवरी के रोज़ मुल्क भर में मौसम की क्या सूरत-हाल रहेगा। सबसे ज़्यादा ताकतवर बारिशों का नया सिलसिला पहुँच गया। बारिशें, गरज चमक या भारी बर्फबारी का इम्कान। कौन कौन से इलाकों में, इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत-हाल पर एक नज़र डालते हैं तो आज मुल्क के मुख्तलिफ बालाई, मगरबी और वस्ती इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश या भारी और पहाड़ों पर बर्फबारी की पेशन गोई। तमाम जनूबी हिस्सों में मतला जुज़वी अबरालूद रहने का इम्कान। ताकतवर मगरबी हवाओं का नया सिलसिला आज से मुल्क पर असरअंदाज होगा। सिलसिला उरूज पर रहेगा। आज से नए सिलसिले के ज़ेर असरात की वजह से कोयटिया, चमन, ज़ियारत, नोशकी, मस्तूंग, मुस्लिम बाग, किला सैफुल्लाह, योब, हरनाई, बारखान, दक्की, रुकनी, कोलो, सिब्बी, बोलान, मच, सोराब, खुसदार, डेरा बुगटी, सुई, नसीराबाद, जाफराबाद, इसके अलावा सखर, लारकाना, जेकाबाद, शहदाद कोट, कश्मोर, रहीमियार खान, राजनपुर, डेरा गाजी खान, भावलपुर, दुनियापुर, मुल्तान, बखर, लिया, जंग, मियाँ चन्नू, फतेहपुर, ज़ाहिर पीर, जामपुर, उच्च शरीफ, कोट अद्दू, खानीवाल, विहाड़ी, हासिलपुर, नूरपुर थल, कमालिया, साहिवाल, पाकपतन, फैसलाबाद, सरगोदा, जबकि फाटा, वाना, वजीरिस्तान, बन्नू, डेरा इस्माइल खान में भी तेज़ ठंडी हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ कहीं पर हल्की सी दरमियानी बारिश, बाज़ मकामात पर तेज़ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। नोट फरमा ले, चंद मकामात पर यालाबारी हो सकती है। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।